सब्सक्राइब करें चैनल को और घंटी को दबा दें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हमीरपुर में बाढ़ की आपदा से हजारों लोग हुए बेघर। वहीं हमीरपुर में बाढ़ की चपेट में एक गरीब किसान के 40 जानवर बह गए, जिस कारण किसान का लाखों को नुकसान हो गया। वहीं किसान ने प्रशासन से न्याय की गुहार लगाई है। मामला जनपद हमीरपुर के ललपुरा थाने के मोराकांदर गांव के एक किसान का है, जिसने इलाहाबाद बैंक से सुअर पालन हेतु 40 जानवरों के लिए लोन लिया था, लेकिन बाढ़ आ जाने से सभी जानवर बह गए, जिससे उसका लाखों को नुकसान हो गया। वहीं उनकी रखवाली कर रहे वीरेंद्र पुत्र स्वामी दिन भी बाढ़ के तेज पानी को देखकर अपनी जान बचाकर भाग निकला और किसी को ये पता नहीं कि जानवर तेज बाढ़ के बहाव में कहां बह गए। फिलहाल प्रार्थी सुखावती पत्नी कमलेश निवासी मोरा का अंदर ने हमीरपुर जिलाधिकारी को एक ज्ञापन देकर न्याय की गुहार लगाई है और कहा है कि उन्हें न्याय मिलना चाहिए। कम लगा ले बेटा मामा मारे गए कहाँ से लगाए मुझे बता नहीं रस्सी बांध ले आकर रस्सी बंगवा को लग दिया जंगला खुला थे का बंद हो या बंद है पानी में सब झल आपका वीरेंद्र कुमार सर। अच्छा, आप यहाँ क्या करते थे? यहाँ सुअर पालन था, मैं उनकी देखभाल करता था। अच्छा, कैसे हादसा हुआ? यहाँ पे अचानक रात में बाढ़ आने के कारण मैं अपने जानवरों को गेट भी खोल दिया, मैं भी जान बचा के भागा वहाँ लिया। अच्छा, लगभग कितने जानवर मर गए? करीब 5-6 तो पकड़े मिले हैं और बाकी सब बह गए हैं। छोटे छोटे बच्चे? जी, सब बच्चे मर गए थे, बड़े बड़े भाग गए। बच्चे बह गए? हाँ जी, अचानक बाढ़ आने से रात में मैं यहीं रुकता हूँ डेरा में। सर मेरे पास 40 जानवर था, जिसमें 4-6 जानवर बचे हैं, बाकी सब नदी की बाढ़ में बह चुके हैं। मेरा इलाहाबाद बैंक से लोन था। किस चीज़ के लिए लोन लिया था आपने? सर मैंने पशुपालन करने के लिए लोन लिया था। कौन से पशु पाले थे? सुअर पालन का। कितने मर गए हैं लगभग? सर मेरे 35 जानवर एक्सपायर हैं। अच्छा, बह गए हैं बाढ़ में। स्वामी दिन किस चीज़ का पशुपालन कर रहे थे आप? सूअर पालन करते था। कौन कर रहा था? हमारा लड़का इलाहाबाद कमलेश भारती। बाढ़ से क्या नुकसान हुआ? बाढ़ से बहुत जानवर बह गए, जो नान पात्र जानवर हमारे छोटे बड़े सब बाढ़ में बह गए। अच्छा, कितने जानवर बचे हैं? जानवर बचे वही 4 से 10 जानवर बचे, बाकी सब चले गए। ज़्यादातर नुकसान हो गया? ज़्यादा नुकसान, लंबा नुकसान। आप ना हुआ आप पानी दिखाई देगा।